भरम रखा है तेरे हिजर का, वरना क्या होता है। मैं रोने पे आ जाऊं तो झरना क्या होता है। मेरा छोड़ो, मैं नहीं थकता, मेरा काम यही है, लेकिन तुमने इतने प्यार का करना क्या होता है। मौत तो मेरी मुट्ठी में रहती है उसकी खातिर, इससे भी आगे जा सकता हूं, मरना क्या होता है। जिन पर वो आंखें उठी हैं उनसे जाकर पूछो, डूबना क्या होता है, पार उतरना क्या होता है।